हेलो भाई, सब लोग कैसे हो भाई। फिर से लेग का वर्कआउट लेके आ गया। लेग मसल एंड काफ मसल का वर्कआउट लेके आ गया। आप लोग देखते रहेगा और सेम तरीके से मेरे तरह वर्कआउट कर सकते हो भाई। तो सबसे पहले मैंने भाई 6 किलोमीटर साइकिलिंग किया। फिर वापस आया, 12 किलोमीटर हो गया भाई। साइकिलिंग करके आया, आके सीधा जिम में एंट्री कर दिया। फिर आके इसको लगाएगा भाई 3 सेट डंबल से। 15-15 का रेपिटेशन रहेगा, 3 सेट। आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि भाई मैंने कर दिया। इसको 3 सेट करना। ये जो दिख रहा है ऐसे आपको सेम रॉड लेके आपको एक जुगाड़ बनाना है। इसको आपको 20-20 करके 3 सेट सेम तरीके से करना। आपको लेग मसल जो है भाई अच्छे से भाई ग्रो होगा। आइए, अब आपको समझ में आ गया, दो वर्कआउट आपको दिखा दिया। तो अभी काम मसल का वर्कआउट करेगा। ये जो भाई काम मसल दिख रहा है आपको, इसका वर्कआउट करने वाला है भाई। आप लोग देखते रहेगा भाई। तो चलिए शुरू करते हैं भाई। थोड़ा सा दिक्कत आ गया था इसका भाई, हिल रहा है ज़्यादा। तो काम मसल का वर्कआउट अब ऐसे करना है। बहुत ही सिंपल सा है भाई। इसको आपको 20-20 करके 4 सेट करना। अब सिंगल लेग से कर सकते हो ऐसे। और बढ़िया होगा भाई सिंगल लेग से। और एक ही वर्कआउट दिखाऊंगा भाई काम मसल का। तो और एक जो काम मसल है भाई, उसका लिए भाई आपको 2 प्लेट का जरूरत पड़ेगा। एक पैर रखना, एक आपको थाई का ऊपर रखना है। और प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर देना भाई। 1000 सब्सक्राइब कंप्लीट कर देना भाई। मैं अच्छा खासा भाई वीडियो भी कर रहा है भाई, सब कुछ आपको भाई खुल के बता रहा है भाई। फिर भी आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहा भाई। वीडियो देखते हो लेकिन चला जाता हो भाई, वीडियो देखते हो लाइक भी नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते भाई। लेकिन आप लोग बड़ा बड़ा वीडियो करके सपोर्ट करते भाई। हमारा दिल मत दुखाना भाई। कुछ भी हो जाएगा भाई, वीडियो डालता रहेगा। आप लोग प्लीज मुझे सपोर्ट करना। तो 30 kg प्लेट लेना, थाई का ऊपर रखना, आपको लेग ऐसे उठाना है, नीचे करना है आपको ऐसे। आपको 20-20 करके इसको 3 सेट करना है। आपको काफ मसल जो है भाई अच्छे से ग्रो होगा भाई, पूरा कटिंग फटिंग आ जाएगा। तो इसी बात में चैनल को सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब बटन भाई फोड़ना चाहिए भाई। लाभ ही वाला अगले वीडियो मिलता है भाई।